एक वॉल्यूम खोल रखा है, एक बंद कर दिया। अब ये बंद करते हैं, ये चालू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज दोस्तों मेरे पास आया है 4440 डबल IC 4440 डबल IC एम्पलीफायर। तो फ्रेंड, इसमें फ़ॉल्ट ये है कि इसको छूते ही इसके बॉडी पे करंट आ रहा है, और दूसरा फ़ॉल्ट ये है कि इसमें दोनों चैनल पे किसी पे आवाज़ नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसको हम ठीक करके आपको दिखाते हैं और सिखाते भी हैं कि आपके एम्पलीफायर में करंट आता है तो आप कैसे ठीक कर सकते हैं, और ऑडियो चेक भी कराते हैं, और क्या क्या दिक्कत है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाता हूं दोस्तों। तो फ्रेंड्स, इसके टॉप को हम, इसके ढक्कन को हम ओपन करते हैं दोस्तों, खोलते हैं और खोल के फिर देखते हैं। इसको हम फटाफट खोल लेते हैं। खोल लिया है, अब देखते हैं इसमें वोल्टेज चेक करते हैं दोस्तों, इसमें करंट आता है कि नहीं आता है। और इसमें करंट बॉडी पे भी आता है दोस्तों, वो कह रहा था। और हम देखते हैं इसमें बॉडी पे करंट आ रहा है कि नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर हम प्लग को लगाएंगे और उसके बाद से चेक करेंगे दोस्तों। और हमने दोस्तों लगा दिया, एक लगाएंगे मेन लीड के ऊपर, और दूसरा दोस्तों हम लगाएंगे, इसको चेक करेंगे। एक मेन लीड के ऊपर रखना है, और दूसरा दोस्तों देख ले 180 वोल्ट दोस्तों बता रहा है। तो दोस्तों करंट का झटका तो ज़रूर लगेगा। और बॉडी भी चेक करें तो दोस्तों यहाँ भी वोल्टेज बता रहा है दोस्तों, ये देख ले दोस्तों 174 मतलब 200 दोस्तों। ये करंट इस बॉडी पे आ रहा है दोस्तों। तो इसका दोस्तों ये ट्रांसफार्मर जो है शॉर्ट हो चुका है, इसीलिए करंट बॉडी पे आ रहा है। तो दोस्तों आपने देखा इस पे बॉडी पे करंट आ रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर हमें क्या करना है, कहीं तार वार चेक करना है, कहीं तार तो सटा नहीं है बॉडी से, कट के जैसे कि कट के टूट के लग जाता है दोस्तों, तो वैसा देख लेना है, कहीं नहीं लगा है तो इसका मतलब हमारा ये ट्रांसफार्मर शॉर्ट है। दोस्तों ट्रांसफार्मर शॉर्ट है, और ये दोस्तों इसकी वाइंडिंग भी देखो पूरी तरीके से ये हिल रही है दोस्तों, ये देख ले आप, ये पूरी तरीके से दोस्तों हिल रही है। तो इसको हमें क्या करना है, क्या है इसका दोस्तों, ये ट्रांसफार्मर ख़राब है और इसको हमें चेंज करना है दोस्तों। चेंज करके मैं आपको फिर दिखाता हूँ बोर्ड पे क्या क्या दिक्कत आती है, वो भी आपको समझाता हूँ दोस्तों, और किस वजह से इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर ये ख़राब हो चुका है, बिल्कुल शॉर्ट हो गया है अंदर से, इसी वजह से इसमें करंट आ रहा था पूरी बॉडी पे। तो दोस्तों इसको हमने निकाल लिया है। अब लगाते हैं ये दूसरा ट्रांसफार्मर दोस्तों, ये ट्रांसफार्मर हम लगाएंगे इसमें। तो दोस्तों अब इसको हम लगा के आपको और लगा के दिखाते हैं आपको दोस्तों, इसकी वोल्टेज भी चेक कराते हैं और बॉडी पे भी वोल्टेज चेक कराते हैं कि बॉडी पे वोल्टेज आता है कि नहीं, जैसे मैंने आपको पहले करवा के दिखाया था कि इसमें बॉडी पे वोल्टेज आ रहा है। तो दोस्तों इसको हमने पूरा लगा के कनेक्शन कर दिया है, इसको टाइट भी कर दिया है। अब दोस्तों हम दिखाते हैं आपको लगा के इस पे बॉडी पे करंट आता है कि नहीं आता है। और अब लगा देते हैं दोस्तों और देखते हैं इस पर लाइट आ रही है कि नहीं आ रही। तो देख ले दोस्तों ये लाइट आ गई है, और बॉडी पे करंट चेक करें तो AC वोल्टेज देखते हैं दोस्तों, अब बॉडी पे आता है कि नहीं। ये देख ले दोस्तों हमारा AC वोल्ट बिल्कुल चला गया, वो ट्रांसफार्मर की वजह से वोल्टेज आ रही थी दोस्तों, और इसी वजह से ट्रांसफार्मर के शॉर्ट होने की वजह से आ रहा था। अब देख ले दोस्तों, ये देख सकते हैं, और आप भी चेक करने का तरीका आप भी देख ले दोस्तों। ऐसे ही अगर करंट किसी भी एम्पलीफायर में आता हो तो ऐसे ही आप चेक कर सकते हैं दोस्तों कि करंट आता है कि नहीं। पहले वाले ट्रांसफार्मर में दोस्तों करंट आ रहा था, अब इसमें नहीं आ रहा है। तो अब चेक करेंगे दोस्तों हम साउंड सिस्टम, इसका साउंड सेक्शन देखते हैं दोस्तों। इसका साउंड चेक करने के लिए हम छोटा ये 4 इंची स्पीकर से टेस्टिंग करेंगे दोस्तों, क्योंकि बड़ा स्पीकर है नहीं दोस्तों, तो इसी से टेस्टिंग हो जाएगी हमारी, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। 8 ओम का स्पीकर है और ये 4 इंची में दोस्तों 2 स्पीकर हम रखे हैं, 4 इंची के छोटे स्पीकर हैं। टेस्टिंग करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है और आराम से हो जाएगी दोस्तों। तो स्पीकर हम लगा लेते हैं दोस्तों दोनों चैनल पे, और लगा के टेस्टिंग करते हैं दोस्तों। देख ले हमने दोनों चैनल पे लगा दिया है, और इसके स्पीकर साउंड सिस्टम चेक करते हैं। तो दोस्तों हमने स्पीकर लगा लिया है, अब इसको चालू करते हैं दोस्तों। चालू करते हैं तो दोस्तों कोई आवाज़ नहीं है इस पर, दोनों चैनल पे दोस्तों कोई साउंड नहीं आ रहा है।
अभी दोस्तों इसकी हम आईसी चेक करते हैं दोस्तों। आईसी ठीक है कि ख़राब हो गई, क्योंकि दोस्तों इसमें एसी बोल्ट पूरी बॉडी भी था, तो हो सकता है आईसी भी दोनों ख़राब हो गई हो दोस्तों। इसी वजह से साउंड बंद हो गया इसका, और दोनों आईसी ख़राब होने की वजह से। दोस्तों अब हम चेक करेंगे दोनों आईसी ठीक है कि नहीं। दोस्तों आईसी चेक करने के लिए स्पीकर की जो तार है हमें हटा लेना है, और उसके बाद वोल्टेज चेक करना है दोस्तों। इस पर वोल्टेज स्पीकर पे आ रही है कि नहीं। अब दोस्तों हम ऑन करते हैं, ऑन करके फिर आपको वोल्टेज दिखाते हैं दोस्तों। दोस्तों हमें मीटर को डीसी पे सेट करना है, जहां डीसी वोल्टेज चेक करते हैं दोस्तों। अब स्पीकर पे चेक करेंगे तो देख ले दोस्तों 4 वोल्ट आ रही हैं, ये देख ले आप। 4 वोल्ट, जो हमें 7-8 वोल्ट मिलना चाहिए वहाँ 4 वोल्ट मिल रहा है दोस्तों, ये देख लें। 2 वोल्ट और दूसरी आईसी पे 5 वोल्ट, मतलब एक फर्स्ट पिन पे 2 वोल्ट बता रही है और सेकंड वाले पे 5, इस पे भी 5 और 5 दोस्तों। इस पे जो वोल्टेज आना चाहिए 7-8 वोल्ट दोस्तों आना चाहिए। फर्स्ट पिन पे चेक करें दोस्तों, यहाँ 1 वोल्ट दोस्तों होना चाहिए, जो 1 भी वोल्ट नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे दोस्तों 12 वोल्ट होना चाहिए, वो भी नहीं आ रहा है। यहाँ पे भी दोस्तों वोल्टेज नहीं होना चाहिए, 1 वोल्ट होना चाहिए, वहाँ 2 वोल्ट हो रहा है, देख ले दोस्तों। तो हमारी दोनों आईसी ख़राब है। यहाँ दोस्तों 12 वोल्ट बताना चाहिए, तो वहाँ 4 वोल्ट बता रहा है, ये देख ले दोस्तों। तो दोस्तों हमें दोनों आईसी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो करंट बॉडी पे पूरे गए थे, इसी वजह से ये दोनों आईसी हो गई हैं ख़राब। तो हमें दोनों आईसी चेंज करना पड़ेगा दोस्तों, और हम आपको चेंज करके दिखाते हैं और फिर चला के दिखाते हैं, फिर आवाज़ आती है कि नहीं आती है दोस्तों। तो चलते हैं इस आईसी को निकालते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसमें सुराख हो चुका है, ये देख रहे दोस्तों, ये सुराख हो चुका है। और दूसरी आईसी में भी है दोस्तों, आईसी अभी भी निकाला हूँ तो इसलिए गर्म है। और दोस्तों दूसरे भी आईसी में सुराख हो चुका है, इस वजह से दोस्तों आईसी डेड हो गई है, ये देख लो दोस्तों। इस वजह से इसमें कोई साउंड नहीं था। एक ये सुराख हो गया दोस्तों, और दूसरी में ये दोस्तों। गर्म आईसी बहुत है। अब दोस्तों हम इसके चेकअप लगाएंगे न्यू आईसी दोस्तों, ये 40 दोनों आईसी लगाते हैं दोस्तों, फिर साउंड चला के आपको हम दिखाते हैं। तो दोस्तों हमने आईसी को निकाल लिया है दोस्तों, निकाल के लगा दिया और शॉर्टिंग भी कर दिया दोस्तों। और आपको भी ऐसे कर लेना दोस्तों। आईसी को मैंने वोल्टेज चेक कराया दोस्तों, इसी तरीके से आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। और सब कुछ कर दिया दोस्तों, बस अब इसको चला के हम दिखाते हैं आपको इसमें आवाज़ आती है कि नहीं दोस्तों। दोस्तों इसमें लाइट आ गई है दोस्तों। हम यूएसबी लगाते हैं इसमें, और यूएसबी चला के दिखाते हैं आपको। और यूएसबी लगा ले दोस्तों, देख लो दोस्तों। एक वॉल्यूम बंद करते हैं और दूसरा खोलते हैं, देख लो दोस्तों। एक वॉल्यूम खोल रखा है, एक बंद कर दिया। अब ये बंद करते हैं, ये चालू करते हैं दोस्तों। हमारे दोनों चैनल पे आवाज़ आ गई है, दोनों चलाते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। और आपके मन में कोई भी बात हो दोस्तों तो कमेंट करना, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि ये चीज़ मुझे, जो चीज़ आपको समझ ना आए और कुछ भी आप दोस्तों मुझे मेरे से आप पूछ सकते हैं, और मैं आपका जवाब भी दूंगा दोस्तों। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।